मूवीज में साउंड इफेक्ट्स को रिकॉर्ड होता देख आप हैरान हो जाओगे। मूवीज में आप लोग जो पटाखों की आवाज सुनते हैं वो कुछ इस तरह गुब्बारे के ऊपर गाड़ी चढ़ाकर रिकॉर्ड कर ली जाती है। नंबर 2, मूवीज में जो घोड़ों के पैरों की आवाज की जाती है वो कुछ इस प्रकार पत्थरों से की जाती है। नंबर 3, मूवीज में जब कोई कीचड़ में चलता है तो उसकी आवाज कुछ इस तरह रिकॉर्ड की जाती है। नंबर 4, मूवीज में आप लोग जो ये एयरक्राफ्ट उड़ता हुआ देखते हैं वो कुछ इस तरह साइकिल के टायर और कार्डबोर्ड की हेल्प से की जाती है। नंबर 5, जब मूवीज में बम फटने की आवाज आती है तो वो कुछ इस तरह रिकॉर्ड की जाती है। करो वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ सूर्य नमस्कार करो या फिर अनुलोम विलोम, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।